हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपकी वीवो मोबाइल में स्पीकर प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलती है, आपका स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्या ये क्या प्रॉब्लम है और आप इस प्रॉब्लम को कैसे आसानी से फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको टेक्निकल एरर बताऊँगा जो आपके मोबाइल में जो कोई भी प्रॉब्लम है उससे आप आसानी से कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो अगर आपसे कोई भी सेटिंग अगर आपसे गलत हो गई है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप इसे कैसे फिक्स कर सकते हैं। आपका स्पीकर है वो वर्क नहीं कर रहा है तो आप इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की जो सेटिंग्स है इसे ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नीचे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे सभी यहाँ पे ये देख सकते हैं जितने भी ऑप्शन हैं वो आपको चेक कर लेने हैं। कहीं आपने म्यूट तो नहीं करके रखा अपना मोबाइल, तो आपको इसे डिसेबल कर देना है। और यहाँ पे जितने भी मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन अलार्म है, इन सभी को यहाँ पे फुल करके रखना है। तो आप यहाँ पे चेक कर लीजिए दोस्तों। कभी कभार क्या होता है, आप इनको भूल जाते हैं और आप म्यूट करके रख देते हैं मोबाइल को और आप कहते हैं हमारा जो स्पीकर है वो वर्क नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले आप इनको ज़रूर चेक कर लें, कहीं आपने ये म्यूट वगैरह करके तो नहीं रख दिए। तो ये आपको चेक कर लेना है। अब इसके बाद भी अगर आपका जो स्पीकर है वो सही से वर्क नहीं कर रहा है तो अब इसे कैसे फिक्स करेंगे। तो इसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है और आपको यहाँ पे सिस्टम मैनेजमेंट का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक नीचे ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा बैकअप एंड रीसेट। तो सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ध्यान रहे, इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है, रीसेट ऑल सेटिंग्स। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड, तो आपका जो भी लॉक स्क्रीन जो पासवर्ड है वो सिंपल से आपको यहाँ पे फिल कर देना है और ओके कर देना है। तो जैसे ही आप ओके करेंगे फिल करने के बाद तो आपका जो मोबाइल है वो रीसेट, यहाँ पे जो ऑल सेटिंग्स हैं वो रीसेट होंगी। दोस्तों सेटिंग्स रीसेट होंगी, मोबाइल रीसेट नहीं होगा। तो सिंपल से आपका जो मोबाइल है वो स्विच ऑफ हो जाएगा और 1 मिनट बाद अपने आप ओपन हो जाएगा और आपकी जितनी भी सेटिंग्स हैं वो सभी रीसेट हो जाएंगी और आपकी ये प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी। अब इसके बाद भी अगर आपका जो स्पीकर है वो वर्क नहीं कर रहा है तो आप अपने मोबाइल को रीसेट कर सकते हैं, फुल रीसेट कर सकते हैं अपने मोबाइल को, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम आसानी से फिक्स हो जाएगी। अब रीसेट कैसे करेंगे, तो इसके ऊपर आपको यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो आप अपने जो डिवाइस का मॉडल नेम है वो सर्च कीजिए और रीसेट कैसे करें वो डाल दीजिए, आप अपने मोबाइल को आसानी से रीसेट कर पाएंगे। तो अपना मोबाइल रीसेट करके एक बार देख लीजिए, अगर आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी 100%। अगर इसके बाद भी फिक्स नहीं होती है तो शायद आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो ख़राब हो, तो आप किसी दुकान पर जाके, अगर आपके घर के आसपास अगर कोई भी स्टोर हो जिसमें मोबाइल रिपेयरिंग का काम होता हो, आप वहाँ पे जाके चेक करा सकते हैं कहीं आपके मोबाइल का स्पीकर तो ख़राब नहीं है। तो काफ़ी सारे डाउट होते हैं, तो जैसा मैंने आपको इस वीडियो में बताया उस तरीके से भी आप कर सकते हैं और रीसेट वगैरह फ़ोन करके भी देख लीजिए। जो मैंने इस वीडियो में बताया वो भी करके देख लीजिए, अगर आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है तो ठीक है, वरना आप किसी दुकान पर जाके अपने मोबाइल को चेक करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियो के साथ।